ये देखिए, इन दोनों ने भी जोड़ा लगा लिया। अब ये दोनों भी इसमें मटकी में रहते हैं। बहुत जल्दी ये भी अंडे दे देगी। और बाकी इनके तो बच्चे हैं ही। एक बच्चा ये रहा, ये भी अच्छा खासा माशाल्लाह बड़ा हो गया। मेरी बैठी है बच्चों के पास और वहाँ लग गया है जोड़ा। तो वो भी बहुत जल्दी अंडे दे देगी। दूसरी वाली भी ये रही, ये अंडे दे देगी बहुत जल्दी। और ये हमारा अलेक्जेंडर बैठा है। ये बैठा रहता है ऐसे ही, पूरे में घूमता रहता है ये। और ये बैठा है, ये जब भी देखो कुछ ना कुछ खाते ही रहता है बैठा हुआ। तो ये छोटा सा इनका घर।